नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज और आपके साथ हूं मैं दीप बाफिला। संसद में कार्यवाही एक बार फिर से शुरू हो चुकी है, लोकसभा और राज्यसभा की। वहां से तस्वीरें जो आ रही हैं वो आपको हम दिखाने जा रहे हैं किस तरीके से संसद में सेंधमारी को लेकर के दोनों ही सदनों में हंगामा हो रहा है। ये सीधी तस्वीर आपके सामने। Was a serious incident concerning the safety and the security of 2:30 p.m. today. Honorable members of parliament, we have to appreciate that honorable speaker promptly held the meeting with all the floor leaders and listened to their suggestion for the further strengthening of the security in the parliament premises. Some of the suggestion given already been implemented. As honorable speaker observed this morning also that in future further measures will be taken to strengthen the parliament security. In my opinion this matter concerns us all and we have to speak in one voice, sir. On such a grave national issues, no politics is expected to be done by anyone on such issues. हम दलगत राजनीति से ऊपर उठ के इसमें काम करना है। In the past also, many such incidents have been taken place. I am not comparing the past incidents and defending the today's incident, but we have to learn lesson from the our past to bring the bright future. On 11th April 1974, the previous incident I am quoting, sir, on 11th April 1974, one person named Sri Ratan Chandra Gupta shouted the slogan from the visitors gallery. Besides carrying two pistols, one object looking like a bomb and some pamphlets. On 26 July 1974, Sri Biplab Basu fought carrying the dagger hidden on his person, trying to enter the visitors' gallery. On 26 November 1974, Sri Satyajit Singh, son of Sardar Singh Surendra Singh, carried the explosive and a dagger hidden on his person to the visitors gallery. On 9th and 10th January 1999, consequently on 2 days, Sri Badri Prasad and Sri Pushpendra Chauhan respectively jumped from the public gallery to the chamber of Lok Sabha. So as I have already said, we are not comparing, but these incidents are unfortunately happening. This kind of unfortunate incidents are happening since beginning. Shouting slogans, throwing papers, pamphlets, and even jumping from the galleries of the houses. I have many such incidents, sir. We all understand that House of the Parliament are independent for protecting their privilege and the immunities for the efficient discharge of the function. Honorable Speaker is the custodian of the Parliament House complex and security, internal security of the Parliament House is under the purview of the Honorable Speaker. I want to emphasize that in the past such matters have always been dealt according to the direction of honorable speaker and the guidance of honorable speaker, sir. This kind of incident broadly can be dealt in two manners. This incident is clearly a grave contempt of this house, and this house has had the liberty to deal this issue as per the constitution and the rules of the procedure and the conduct of the business. From the point of view of the violation of other laws, appropriate agencies will be dealing with this incident. As the speaker, laws, appropriate agencies will be dealing with the issues
this incident as per the law of the land. On this, speaker has already written letter to the home secretary for the high level inquiry, sir. Inquiry has already been initiated, sir. Already inquiry शुरू हो चुका है सर. ऐसे incident जो पहले भी जब हुआ था, जो कुछ भी system इसमें inquiry करने के लिए उस time के speaker जो कुछ भी कार्रवाई किया था, उसी तरह आज का speaker भी बहुत संवेदनशील है. माननीय speaker ने आदेश दिया है और सरकार भी इसमें बहुत ही संवेदनशील है. इसलिए मैं निवेदन करता हूँ तो कृपया कार्रवाई आगे बढ़ाने के लिए हमको, मैं उन लोगों से अपेक्षा करता हूँ कार्रवाई आगे बढ़ाने के लिए. सब लोग बहुत चर्चा में भाग लेने के लिए भी बैठे हुए हैं. बहुत महत्वपूर्ण बिल है, ये विनंती करते हुए. हाउएवर सर, मैं एक और चीज ऐड करना चाहता हूँ. आई एम सॉरी टू से दैट इट हैज बिकम द हैबिट ऑफ द सम मेंबर्स टू पॉलिटिसाइज ऑल द इशू. आई वंस अगेन रिक्वेस्ट देम नॉट टू पॉलिटिसाइज द इशू सर. एंड वन मोर रेजोल्यूशन आई वुड लाइक टू ब्रिंग बिफोर दिस हाउस सर. सर, विथ योर परमिशन I move the following, that this house, having taken the serious note of the misconduct of Sri T.N. Prathapan, Sri Hibi Hidden, Sushri Jyotimani, Kumari Ramya Haridas and Sri Dean Kuriakose in utter disregard to the house and the authority of the chair, and having been named by the chair, resolve that above mentioned members to be suspended from the service of the house for the remainder session under rule 374(2). Thank you, sir. The question is that the motion moved by honorable minister be adopted. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the motion is adopted. सभा की कार्रवाई 3 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है. तो लोकसभा की कार्यवाही भी 3 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है. वहां पर संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी को आपने सुना, उन्होंने कहा कि इस पूरे की मामले की जांच की जा रही है. कल की जो घटना हुई वो दुर्भाग्यपूर्ण, लेकिन इस पूरे की मसले पर राजनीति नहीं होनी चाहिए. उन्होंने ये कहा, कम से कम संसद की सुरक्षा से जुड़े विषय पर तो सभी को एक साथ आना होगा, सभी को एक साथ मिलकर के संयम बरतना होगा. इस पूरे मामले की जांच चल रही है, इसके बारे में जानकारी साझा करते हुए संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी को आपने सुना. सुरक्षा चूक जो हुई है उसकी जांच की जा रही है. ऐसी घटना पर राजनीति ना हो, सियासत ना हो, मामले में जो भी निकल करके सामने आएगा वो देश के सामने रखा जाएगा, सभी के सामने होगा. संसद में सेंध मारी, सुरक्षा में चूक, और इसी पर लगातार हंगामा विपक्ष का दोनों ही सदनों में, राज्यसभा में भी और लोकसभा में भी. राज्यसभा की कार्यवाही भी स्थगित पहले, उसके बाद लोकसभा की कार्यवाही भी 3 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है. इस पूरे की मामले की जांच की जा रही है, कैसे ये चूक हो गई, कौन इसमें शामिल है, कौन संलिप्त है, इसके बारे में पूरी जानकारी जुटाई जा रही है. ये बात संसदीय कार्य मंत्री ने कही है. और देखिए, इस पूरे की मामले पर पुलिस सूत्रों के हवाले से अभी तक की जांच में यह खुलासा हुआ है कि संसद में स्मोक बम की पूरी साजिश का जो मास्टरमाइंड था वो ललित झा है. सूत्रों के मुताबिक ललित झा के कहने पर ही ये 13 दिसंबर की तारीख तय की गई थी, ये कहा जा रहा है. और ललित ने ही सबको मीटिंग के लिए गुरुग्राम बुलाया था. वो ललित ही है जिसने घटना को अंजाम देने के पहले चारों आरोपियों के फोन अपने पास रख लिए थे, जिसकी तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं. इसी को कहा जा रहा है कि मास्टरमाइंड है इस पूरी ही साजिश के पीछे, ये चेहरा ललित झा का आप देख रहे हैं. झा ने ही सबको मीटिंग के लिए गुरुग्राम बुलाया था, यह कहा जा रहा है. घटना को अंजाम देने से पहले चारों आरोपियों के फोन उसने अपने पास रख लिए थे. उसके बाद कल जो हुआ वो देश के सामने. वरुण मेरे साथ ही जुट चुके हैं अधिक जानकारियों के साथ, सीधे उन्हीं का रुख कर लेते हैं. वरुण, ये ललित झा की तस्वीर हम दिखा रहे हैं जो कि फरार है, और यही बताया जा रहा है कि मास्टरमाइंड भी है. इसी ने 13 दिसंबर की तारीख तय की और इसी ने मीटिंग भी गुरुग्राम में की और चारों आरोपियों के फोन अपने पास जब्त कर लिए, अपने पास रख लिए. क्या डिटेल्स और है साझा करिए.
देखिए बिल्कुल अब तक जो चारों आरोपी हैं उनसे पूछताछ में ये बात सामने आई है कि ये चारों लगातार ललित झा के संपर्क में थे। ललित झा ही वो कड़ी है जिसने इन सबको इकट्ठा किया था 10 दिसंबर को विकी शर्मा के घर पे। ललित झा ने ही 13 दिसंबर की तारीख भी तय की थी और ललित झा ने ही इस तरीके से पार्लियामेंट के अंदर घुसकर जो स्मोक कैंडल है उसका इस्तेमाल करने के लिए कहा था। तो ललित झा इस पूरे मामले के अंदर मुख्य षड्यंत्रकारी पुलिस को नजर आ रहा है और पुलिस सूत्रों का यह भी कहना है कि ललित झा एक पश्चिम बंगाल के एनजीओ के साथ जुड़ा हुआ है, तो अब उस एनजीओ को भी खंगाला जा रहा है। ललित झा के पास वो इन चारों के मोबाइल फोन भी है जिसके अंदर बेहद जो एविडेंसेस है वो उसके अंदर मौजूद हो सकते हैं और पुलिस को इस बात का भी शक है कि जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं ललित झा की गिरफ्तारी में छापेमारी तो चल रही है लेकिन वो उन सब एविडेंस को भी खत्म कर सकता है। यही वजह है कि आधा दर्जन से ज्यादा टीमें ललित झा की तलाश कर रही है। सूत्रों का यह भी कहना है कि इसके पीछे लार्जर कॉन्स्पिरेसी निकलेगी लेकिन उसके लिए सबसे जरूरी है सबसे पहले ललित झा को पकड़ना और उसके बाद ही आगे पता चल पाएगा कि कैसे इसके तार आगे जाकर जुड़ते हैं। एक एनजीओ से जुड़ा हुआ है ललित झा, पुलिस की कई टीमें पश्चिम बंगाल भी भेजी गई है जिससे कि इस पड़ताल को आगे बढ़ाया जा सके। जी ललित अभी तक कहाँ है वरुण, इसके बारे में जानकारी नहीं हासिल हो पाई है क्या? क्योंकि जैसे जैसे वक्त और बीतेगा तो और चुनौती बड़ी होती जाएगी। जिन लोगों को गिरफ्तार अभी किया गया है उनसे जो पूछताछ हो रही है उसके बाद भी कोई हेल्प मिल रही है आगे जांच पड़ताल में कि कहाँ छिपा हुआ है ललित? देखिए बिल्कुल ललित झा बेहद शातिर है, आप देखिए जब इस पूरी घटना को अंजाम दिया उसने चारों आरोपियों के मोबाइल फोन भी अपने पास रख लिए थे, मोबाइल की जो वीडियो बनाई थी उसने उसको भी अपने साथ ले जाकर उसको पहले वायरल किया और उसके बाद बड़ी खबर आ रही है इलाहाबाद हाईकोर्ट से जुड़ी हुई है। श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले से जुड़ा ये पूरा मामला और ये बड़ी खबर इस वक्त आपको हम दे रहे हैं। श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले पर बड़ी खबर ये है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सर्वे कमीशन की मंजूरी दे दी है। ये बहुत बड़ी खबर है। इस वक्त आज इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई होनी थी पूरे मामले को लेकर, सर्वे कमिश्नर की भी नियुक्ति होगी ये बात सामने आ रही है। और साथ ही साथ ये बड़ी खबर इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले पर ये बड़ी जानकारी है, सर्वे कमिश्नर की भी नियुक्ति की जाएगी, साथ ही इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सर्वे कमीशन की मंजूरी भी दी है। मोहम्मद मोइन मेरे साथ ही जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर। मोइन, हाईकोर्ट की तरफ से क्या कुछ कहा गया, जो सर्वे कमीशन की मंजूरी है वो दे दी गई है हाईकोर्ट की तरफ से? देखिए मथुरा का जो श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह मस्जिद के बीच जमीन का विवाद चल रहा था उसके तौर पर सुनवाई इलाहाबाद हाईकोर्ट कर रही है। अयोध्या विवाद के तट पर ये सुनवाई की जा रही है, कुल 18 पर सुनवाई चल रही है। इसमें सबसे पहला प्रश्न ये था कि किस तरह से ज्ञानवापी में एडवोकेट कमिश्नर नियुक्त करके वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के जरिए सर्वेक्षण कराए जाने का आदेश दिया गया था, उसी तरीके की मांग यहाँ भी की गई थी जिसे इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मंजूर कर लिया था। यानी जिस तरीके से ज्ञानवापी में एडवोकेट कमिश्नर के जरिए वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के जरिए सर्वेक्षण कराया जाता था उसी तरीके का सर्वेक्षण मथुरा के मामले में होगा जो श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह मस्जिद के बीच चल रहा है विवाद। लेकिन कौन कोर्ट कमिश्नर नियुक्त होगा, कितने दिनों में सर्वेक्षण पूरा करना होगा और पूरी प्रक्रिया क्या होगी, इस पर जो है वो इलाहाबाद हाईकोर्ट 18 दिसंबर अपना फैसला सुनाएगा, सभी पक्षों को सुनेगा और उसके बाद फैसला सुनाएगा। लेकिन इसकी बड़ी खबर यह है कि मथुरा का जो विवाद है श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह मस्जिद के बीच, उसका एडवोकेट कमिश्नर से सर्वे कराया जाएगा, तो भी एडवोकेट कमिश्नर नियुक्त होगा, वो वीडियोग्राफी कर सकेगा, फोटोग्राफी कर सकेगा, अपनी एक रिपोर्ट तैयार करेगा, रिपोर्ट तैयार करके उसे इलाहाबाद हाईकोर्ट को सौंपेगा क्योंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट सीधे तौर पर इस पूरे मामले की सुनवाई कर रहा है। तो हिंदू पक्ष की तरफ से ये याचिका, सर्वे करवाने की मंजूरी दे दी गई है इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से। अगली तारीख 18 दिसंबर की आप बता रहे हैं जब सुनवाई होगी और उसके बाद कौन कमिश्नर होगा, कैसे कैसे ये प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, इसको लेकर तस्वीर साफ होगी। शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए। तो इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सर्वे करवाने की मंजूरी दे दी है। 18 दिसंबर को सर्वे की प्रक्रिया पर अगला फैसला आएगा। सर्वे की पूरी प्रक्रिया क्या होगी, किस तरीके से सर्वे को आगे बढ़ाया जाएगा, इसको लेकर 18 दिसंबर की तारीख है जब आगे प्रक्रिया पर फैसला आना है। हिंदू पक्ष के वकील हैं विष्णु जैन, आपको सुनवाते हैं वो क्या कुछ कह रहे हैं। न्यायालय ने रिजेक्ट कर दिया है। एडवोकेट कमीशन में कौन कौन जाएगा, कितने लोग होंगे, उसकी क्या मोडेलिटीज होंगी, उसके लिए माननीय न्यायालय ने 18 दिसंबर लगाई है।
जिसमें मॉडलिटीज तय की जाएंगी कि इस एडवोकेट कमीशन में कौन कौन जाएगा, कितने लोग होंगे, ये सारी बातें 18 दिसंबर को तय होंगी। पर मूल बात यह है, एडवोकेट कमीशन वहां जाने का ऑर्डर, हमारी जो एप्लीकेशन थी, एप्लीकेशन 130 गा, उसको माननीय न्यायालय ने अलाउ कर दिया है और एडवोकेट कमीशन जारी करने का आदेश कर दिया। डेट कोई दी है, कोई डेट है ऐसी की 18 दिसंबर कब एडवोकेट कमीशन कब जाएगा? 18 दिसंबर को मॉडलिटीज तय होंगी कि एडवोकेट कमीशन के सर्वे में कौन कौन जाएगा, कितने लोग होंगे, क्या उसकी मॉडलिटीज होंगी, कब से कब तक होना है, वो सारी बातें 18 दिसंबर को तय होंगी। तो हिंदू पक्ष के वकील को आपने सुना विष्णु जैन, ये कहते हुए कि 18 दिसंबर की वो तारीख है जब एडवोकेट कमीशन में कौन कौन लोग होंगे, किस तरीके से सर्वे की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और कितने दिन ये सर्वे का काम चलेगा, इसको लेकर 18 दिसंबर को फैसला आएगा, ये जानकारी वो साझा करते हुए।